Please subscribe my channel for new update. हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ स्विंग मशीन बियरिंग स्टैंड फिटिंग। ये स्टैंड पिछले स्टैंड से बहुत हैवी है। मेरा पिछला वाला वीडियो आप लोगों ने शायद देखा होगा। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो पूरा देखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर मेरा मेहनत आपको पसंद आया और मेरा वीडियो भी आपको पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। ऐसी ही इंटरेस्टिंग जानकारी हर टाइम आपको मिलता रहेगा। फ्रेंड्स, सारे नाट के अंदर एक नाट व्हील का है, उसको साइड में अलग करके रखिए। ये मेरे हाथ में है, इसको अलग करके रखिए। इसमें कोई भी बोल्ट नहीं है। एक बात का ध्यान रखना, ये दोनों साइड को असेंबल करने से पहले देख लेना दोनों का जो ऊपर वाला होल है वो एक साथ रहे, नहीं तो ऊपर वाला का हिस्सा लगाने में दिक्कत होगा, फिर वापस खोलना पड़ेगा। इसको थोड़ा ध्यान से देख लीजिए। फिटिंग करने के लिए आपको सिर्फ दो ही रेंच चाहिए, एक 12-13 और एक 14-15, दो ही रेंच चाहिए।
स्टैंड फिटिंग करने के बाद सब नाट को और बोल्ट को अच्छी से दोनों रेंच से टाइट करो। उसके बाद चला के देखो, यही स्टैंड सबसे बेहतर है। फिलहाल आज के लिए दोस्तों इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। किधर किधर मेरा वीडियो में कोई गलती रह गया मैं उसको भी सुधारने की कोशिश करूँगा। ओके।